टोनी चिड़िया और उसकी माँ ने भोजन के लिए खिड़कियों पर चोंच मारने का फैसला किया, लेकिन लोगों ने उन्हें खाने के लिए बिना कुछ दिए उन्हें भगा दिया। एक दिन एक बेकरी वाले ने उन्हें भगाने के लिए उन पर राख से भरी एक बोरी फेंकी और टोनी चिड़िया और उसकी माँ भूरे हो गए। उधर टोनी चिड़िया के पिता को आखिरकार एक ऐसी जगह मिल ही गई थी जहाँ कभी खाने को ही नहीं मिला। टोनी चिड़िया और उसकी माँ राख से गंदे हुए घोंसले में लौटे तो टोनी चिड़िया के पिता उन्हें पहचान ही नहीं पाए, उन्हें घोंसले से भगा दिया।